तो गाइस ये आवाज जो आप सुन रहे हैं, बात से सुनाते हैं आपको। अक्सर ये आवाज आने लगती है जब इस माइक्रोवेव आपका ऑन होता है, और ये आवाज काफी परेशान करती है जब भी माइक्रोवेव पुराना हो जाता है, या जो है माइक्रोवेव बहुत दिन का हो जाता है, तब तक बंद कर देते हैं इसको फिलहाल के लिए। तो ये आवाज जो आपने सुनी, ये आवाज अक्सर परेशान करती है जब माइक्रोवेव पुराना हो जाता है, 4 से 5 साल का हो जाता है, 2 साल का हो जाता है, और बहुत कॉन्टिन्यूसली यूज होता है। तो इस आवाज को आज देखेंगे कि कैसे दूर कर सकते हैं और क्या रीजंस हो सकते हैं इस आवाज को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जल्दी से माइक्रोवेव को ओपन करते हैं। तो जल्दी से इसको पेज खोल के देखते हैं और आपको बताएंगे। वैसे तो जनरली माइक्रोवेव जो होता है, माइक्रोवेव आपको घर में सही करने वाली चीज नहीं होती है, क्योंकि हम लोग इतना एक्सपर्ट हैं, पुराने हैं। तो एक बार करते हैं, देखते हैं। आप अपने कंपनी के, जिस भी कंपनी का माइक्रोवेव आपके पास हो, उस कंपनी के पर्सन को बुला के, और इसकी एक नॉमिनल सर्विस आपको हमेशा करानी चाहिए। सर्विस की नीड है, क्योंकि पानी वगैरह सब गर्म हो रहा है, सारा खाना इसमें बन रहा है, कोई भी चीज जो हम बनाते हैं वो सब बन रही है इसमें आराम से। तो इसका मतलब इसमें कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है, इसमें केवल सर्विस की दिक्कत है। तो दोस्तों देखिए, हम लोगों ने इसको सही कर दिया है। इसको खोल के इसके अंदर पूरी प्रॉपर सर्विस की नीड होती है, तो पूरी प्रॉपर सर्विस जरूर कराइए।